أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم سورة لقمان کی آیات ہیں, اس کا نام ہی سورۃ لقمان ہے. لقمان حکیم کا اس میں تذکرہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے, اس لیے اس کا نام سورۃ لقمان رکھا گیا ہے. اور ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی, وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ, ہم نے لقمان کو حکمت دی, ان اشکر للہ, کہ اللہ کا شکر ادا کرو جو ہم نے تم کو حکمت سے نوازا ہے اس پر. مَنْ يَشْكُرُ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ, اور جو شکر ادا کرتا ہے تو وہ اپنی ذات کا فائدہ اور نفع ہوتا ہے. من کفر فإن اللہ غنی حمید, اور جو ناشکری کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, قابل تعریف ہے, تمہارے ناشکری کرنے سے اس کی شان گھٹ نہیں سکتی, کم نہیں ہو سکتی. تو لقمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے, حضرت لقمان کو حکمت عطا فرمائی. علماء کا راجح قول یہی ہے کہ حکیم تھے, اللہ کے بہت نیک بندے تھے, نبی نہیں تھے. نبوت نہیں عطا فرمائی تھی بلکہ حکمت عطا فرمائی تھی. اور حکمت کس کو کہتے ہیں؟ حکمت کہتے ہیں کہ صحیح موقع پر صحیح رائے قائم کرنا, کس موقع پر کیا عمل اختیار کیا جائے کہ جس سے ہم زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں اور نقصان سے بچ جائیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہو جائے ہمیں, اس کا نام حکمت ہے. موقع و محل کی نزاکت کو اور موقع و محل کی صورتحال کو سمجھتے ہوئے اس میں صحیح رویہ اختیار کرنا, صحیح عمل چننا, اس کا نام حکمت ہے. تو آتا ہے کتابوں میں کہ افریقی غلام تھے, نوب, ایک قوم ہے نوبی, افریقہ کی ہے, تو کالے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکمت عطا فرما دی. تو جب ان کو اللہ تعالیٰ نے مرتبے پر فائز فرمایا تو ایک شخص نے دیکھا کہ یہ لوگوں میں بڑا اونچا مقام ہے ان کا, حکمت کی بنیاد پر سب لوگ رجوع کرتے ہیں, عزت و احترام کرتے ہیں, جمگھٹا لگا رہتا ہے ان کے آس پاس. تو کہنے لگے, تم وہی تو تھے غلام جو بکریاں چراتے تھے, کالے. تو کہا, کالا تو تم دیکھ ہی رہے ہو مجھے, اور میں بکریاں ہی چراتا تھا, کہ تم پھر اس مرتبے پر کیسے فائز ہو گئے؟ تو کہا کہ امانت کی ادائیگی, بات کی سچائی اور نظر کو جھکا کر رکھنا اور اللہ تعالیٰ کا خوف, اس طرح کی مطلب باتیں انہوں نے فرمائی. لا یعنی سے پرہیز, اسی سے مجھے یہ مرتبے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائے. یہی حکمت ہے کہ آدمی صحیح ڈگر پر قائم رہے. تو بہرحال ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی کہ اللہ کا شکر ادا کرو. تو کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو یہ مطالبہ ہوتا ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرو, اور انہوں نے کیا. واقعی اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی
उनकी हिकमत पर, उनकी दानाई पर, उनकी नेकी पर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में तज़करा करके मोहर लगा दी। हिकमत बड़ी चीज़ है। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला एक जगह इरशाद फरमाता है, युक्तिल हिकमत मन यशा व मन युक्तल हिकमत फ़कद ऊतिया खैरन कतीरा, कि अल्लाह ताला जिसको चाहता है हिकमत से नवाजता है और जिसको हिकमत अता कर दी गई उसको बहुत बड़ी भलाई अता फरमा दी गई। और हिकमत ऐसा नहीं है कि हिकमत का गलत भी इस्तेमाल हो जाता है। बहुत सारे लोग चालाकी करने को उसने तदबीर करके और साजिश करके और अपना काम निकाल लिया धोखा दे के, कहते बड़ी हिकमत से काम निकाला, तो ये नहीं है हिकमत। हिकमत तो वही है कि सही आदमी अपना अमल दुरुस्त रखे, पुख्ता अमल रखे, पुख्तगी कोई कच्चापन ना हो उसके अमल में, उसकी ज़िंदगी में, उसके मौक़िफ में, उसकी राय में, इसका नाम हिकमत है। बहुत सारे लोग बुज़दिली का नाम हिकमत बताते हैं, ऐसा भी नहीं है कि बुज़दिली का नाम हिकमत हो कि साहब अगर जोश में आ जाओगे तो हिकमत के ख़िलाफ़ होगा, ऐसा नहीं है। जहाँ ताकत की ज़रूरत हो वहाँ ताकत का इस्तेमाल करना हिकमत होगा, जहाँ जहाँ कुछ तवक्कुफ़ करना हो वहाँ तवक्कुफ़ करना हिकमत होगा। तो आगे कुरान शरीफ ने उनकी हिकमत वाली बातें भी रिकॉर्ड कर दी। एक तो हमारे लिए खुशकिस्मती की बात ये हुई कि वो कब के थे, किस ज़माने के थे, तो किताबों में अगर हमें मिलती उनकी बातें, और मिलती हैं इधर उधर की बातें, लेकिन उसका कोई भरोसा नहीं है कि ये उन्हीं की फरमाई हुई है लुकमान हकीम की, क्योंकि कोई सनद तो है नहीं उनकी कि किससे सुनी, किसने सुनी, फिर उनके उस्ताद कौन थे और लुकमान ने कही थी, उनके शागिर्द कौन थे। लेकिन कुरान ने नकल कर दी कुछ बातें, अब तो इसमें तो कोई शक की गुंजाइश ही नहीं है। तो आप इन बातों को तो आप गिरह में बांध ही लें कि लुकमान की बातें हैं और कुरान कह रहा है कि लुकमान ने ये फरमाया, और किससे फरमाया, अपने बेटे से फरमाया, और हकीम अपने बेटे से नसीहत करेगा तो एक तो हकीम भी है और फिर सबसे ज़्यादा करीब को और अपने लख्ते जिगर को समझा रहा है, तो फिर तो दिल निकाल करके रख दिया है उसने हकीम ने, तो क्या फरमाया है। अब आप ही समझ लीजिए कितनी अहम बातें हो गई हैं ये जो फरमाई है बात। وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ, और वो बात भी याद रखने के काबिल है कि लुकमान ने अपने बेटे से कहा नसीहत करते हुए, ए मेरे बेटे, या वो नहीं या प्यार का लफ्ज़ है, ए मेरे बेटे, इससे ये भी निकल रहा है कि प्यार से नसीहत करना चाहिए, बड़े प्यार का खिताब है, ए मेरे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिर्क ना करना। सबसे बढ़कर हिकमत की जड़, हिकमत की जड़ और बुनियाद यही है पूरी दुनिया में, अल्लाह ताला की तौहीद, अल्लाह को एक मानना। आप किसी चीज़ में कमी कर दीजिए, तौहीद में कमी ना आए, जहाँ शक हो ना वहाँ आप जो पुख्ता मामला उसको चुनो। बहुत सारी बातें होती हैं कि कुछ लोग ये कहते हैं, कुछ लोग ये कहते हैं, जहाँ शिर्क की थोड़ी सी भी गुंजाइश भी हो, कुछ उलमा भी कहते हो कि ये शिर्क है, उससे भी बचिए आप तो, क्योंकि अगर दूसरी तरफ कमी हो गई, कोताही हो गई, कुछ पूछ नहीं होगी, लेकिन अगर तौहीद के मसले में कमी हो गई, गया काम। तो इसलिए सबसे बड़ा मसला है, उलमा के इख्तिलाफ़ को ना देखिए, कुछ उलमा तो जायज़ कहते हैं कि मज़ारों पर सजदा करना भी है। अरे क्यों, अल्लाह के अलावा दूसरे को सजदा करना क्यों जायज़ होगा? जो पुख्ता मामला हो उसको लो, अल्लाह की तौहीद के मामले में जो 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 उलमा का जो गिरोह, जो ग्रुप ज़्यादा टाइट रहता है तौहीद के मामले में, उसकी बात मानो, और सब में आप दूसरों की बात मान लो, चाहे अपने मसलक की बात मान लो, लेकिन इसमें तो जो सख्त हो सबसे ज़्यादा कि ये भी शिर्क, ये भी शिर्क, उसको छोड़ ही दो, तौहीद सिर्फ पुख्ता रहो। तो लुकमान ने ये बात फरमाई है कि ला तुशरिक बिल्लाह, कि अल्लाह के साथ शिर्क ना करो। हत्ता कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और ये कहने लगा, माशा अल्लाह व शिर्का, आप जो चाहें और अल्लाह चाहे, माशा अल्लाह, अल्लाह चाहे और आप चाहें, माशा अल्लाह व शिर्का। तो आप नाराज़ हुए, मुझे अल्लाह का मद्दे मुकाबिल बना दिया, मुझे शरीक बना दिया तुमने,
जो अल्लाह चाहे और तुम चाहे मुझे अल्लाह के बराबर कर दिया, ऐसे ना कहो, यूँ कहो जो अल्लाह चाहे, फिर दूसरे दर्जे में जो आप चाहें, बीच में फिर लगा दो ताकि फ़र्क हो जाए मेरे चाहने में और अल्लाह के चाहने में। हुजूर ने इसको भी पसंद नहीं किया, इस बात को भी, कि जो अल्लाह चाहे और आप चाहें, क्यों कह दिया मुझे अल्लाह के साथ एकदम क्यों जोड़ दिया, बीच में फ़र्क करो, अल्लाह चाहे और फिर आप चाहें वो हम करेंगे दूसरे नंबर पर। तो बहरहाल ये जो है शरीयत की रूह है, दीन की रूह है, तौहीद के मसले में मजबूत होना और टाइट होना और शदीद होना, ये जो है दीन की रूह है, शरीयत की रूह है, ज़िंदगी की कामयाबी इसी पर मौकूफ़ है, दारो मदार है, सारे हकीमों का ये फ़ैसला है। तो फरमाया ए मेरे बेटे शिर्क ना करना, इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है, सबसे बड़ा जुल्म है एक इंसान जो अपने ऊपर करता है तो शिर्क है। अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, अल्लाह के बराबर किसी में उसको तसर्रुफ मानना कि जो अल्लाह ही के लिए हो सकता है वो दूसरे के लिए भी समझ ले बंदा, ये सब शिर्क हो जाते हैं। तो फरमाया कि शिर्क सबसे बड़ा गुनाह। وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ, फिर आगे कुरान ने एक अजीब अंदाज इख्तियार किया। अभी लुकमान की बात चल रही थी कि लुकमान अपने बेटे को ये कह रहे हैं ये कह रहे हैं, और आगे फिर आएगी उन्हीं की बात, बीच में एक आयत दूसरे तरीके से जोड़ दी, हमने इंसान को अपने उसके वालदेन के बारे में नसीहत की कि अच्छा सलूक करो, उसकी माँ ने उसको कमज़ोरी पर कमज़ोरी सहते हुए उठाया है, दूध पिलाया है 2 साल तक, मेरा शुक्र अदा करो, अपने वालदेन का शुक्र अदा करो, मेरी तरफ ही तुम्हें आना है, और अगर तुम्हें वालदेन मजबूर करें कि मेरे साथ किसी को शिर्क शरीक ठहराओ तो उनकी बात ना मानना, और दुनिया में भी फिर भी अच्छा सलूक करते रहना, अगर वो शिर्क का तुमसे कह रहे हैं तो शिर्क तो ना करना लेकिन उसके साथ उनके साथ उसने सलूक करते रहना, और जो मेरी तरफ रुजू करते हों उनके रास्ते को इख्तियार करना, तुम्हें मेरे पास ही आना है, मैं तुम्हें बताऊंगा जो कुछ तुम करते थे। तो अब अल्लाह ने हमें नसीहत कर दी, लुकमान की नसीहत फिर आएगी आगे, बीच में ये क्यों आ गया? तो कुछ उलमा ने एक बड़ा लतीफ़ नुक्ता इरशाद फरमाया है यहाँ कि ये जो है ना होना ये चाहिए था कि लुकमान अलैहिस्सलाम कहते कि शिर्क ना करो, तौहीद सबसे नंबर एक, दूसरे बात पर जो अहम बात होना चाहिए थी वो क्या होना चाहिए थी, माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करो, यही सबसे बड़ी हिकमत की बात है। तो लुकमान अली सलाम गोल कर गए, लेकिन इस बात को गोल कर गए माँ बाप के हक़ को, ये भी हिकमत है लेकिन उनकी, क्यों गोल कर दिया उन्होंने? वो बेटा कहेगा बाप है तो अपनी बात कह रहा है, अपनी बात मनवा रहा है कि मेरा मेरी इज्जत करो, मेरे वो करो, तो जो है ये जो है इसके दिल में फुतूर आ जाएगा कि सारी बातें अपने आप को मनवाने के लिए कर रहे हैं। तो लुकमान हकीम थे तो गोल कर गए, ये देखो हिकमत की बात है, किसी से अपना हक मत मनवाओ, अपने आप को जताना, अपनी हैसियत जताना ये हिकमत के ख़िलाफ़ होती है, सामने वाला आदमी जो अच्छी बात है वो भी कबूल नहीं करेगा, तो लो अपनी बात कह रहे हैं, बाप जब कहता है मेरी इज्जत करो मेरा यह हक है वो नहीं मानेगा, दूसरा आदमी कहेगा ठीक है। तो लुकमान अली सलाम तो गोल कर गए, तो अल्लाह ताला ने फिर उसकी मुकम्मल कर दी, इसलिए बीच में अल्लाह ताला ने कह दिया कि ये ज़रूरी है, लुकमान की नसीहत में एक कमी रह गई और वो कमी उन्होंने जानबूझ कर दी हिकमत की वजह से, तो अब हम कह रहे हैं कि ये इसके साथ ये भी मिला लो कि वालदेन के साथ हुस्न सुलूक करना ये ज़रूरी है, जब ही वो हिकमत की बात मुकम्मल होगी, लुकमान की नसीहत में एक कसर रह गई वो जानबूझकर रख दी है उन्होंने, ताकि बेटा ये ना समझे कि अपनी बात मान रहे हैं, हमें अपना मनवाने का कह रहे हैं। फिर आगे अल्लाह ताला क्या फरमाता है, या वो नहीं या आगे फिर लुकमान की नसीहत शुरू हो गई, ए मेरे बेटे इन्नहा इन तकुमिताल हब्बतिन मिन खरदल, अगर तुम्हारा कोई भी काम राई के दाने के बराबर भी होगा, बहुत नसीहत है उनकी बड़ी, फतकुन फी सखरतिन, वो चट्टान में होगा कोई काम तुम्हारा, दबा हुआ होगा, तुमने चट्टान के नीचे जाकर कोई काम किया होगा, औ फिस समावात, आसमान की फ़जाओं में होगा वो तुम्हारा काम, आजकल तो आसमान की फ़जाओं में भी हो जाता है, ऊपर की फ़जाओं में,
और फिल अर्द या ज़मीन में होगा, या कि भी अल्लाह अल्लाह ताला वो ज़र्रे के बराबर भी अमल होगा वो हाजिर कर देगा आखिरत में। यानी कोई भी काम करो तो ये समझ के करो कि ये जो है काम ये ऐसा ही नहीं चला जाएगा ज़ाया, बल्कि ये काम अल्लाह के सामने रहेगा और ये हाजिर किया जाएगा और इसकी जजा व सज़ा मिलेगी। फ़मैं अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, जो ज़र्रे के बराबर भी नेकी करेगा उसको भी देखेगा, ज़र्रे के बराबर भी गुनाह करेगा उसको भी देखेगा। कहीं भी रहो इस बात को समझो कि इन्नल्लाह लतीफ़ुन खबीर, अल्लाह ताला बहुत बारीक बीन है, छोटी सी चीज़ भी अल्लाह ताला देख लेता है और बाखबर है। आगे फरमाया या बुनैया अकीमिस सलात वअमुर बिल मारूफ, ए मेरे बेटे नमाज को कायम करो। यह है लुकमान की नसीहत। आप तो समझेंगे तो सब लोग कहते रहते हैं, यही तो है लुब लुबाब ज़िंदगी की कामयाबी का, ज़िंदगी में सक्सेस होने का। तो पहली बात फरमाई तो ही, दूसरी बात कि आखिरत के अकीदे को जहन में रखते हुए काम करना। या बुनैया अकीमिस्सलात, नमाज कायम करो। कायम करने का मतलब पाबंदी और कमा हक़्क़हु अदा करना। वअमुर बिल मारूफ, और नेकी का हुक्म करते रहो। ये भी साथ में फरमाया कि नेकी का हुक्म करते रहो। अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करते रहो। ये भी हिकमत की बात है, अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करना, के अच्छी बातों की तलखीन करना सबको, लोगों को, किसको ये नहीं बताया, बस पूरे इंसानियत को, सबको, अपनों को, परायों को, करीब को, दूर को, नेकी का हुक्म करो। क्योंकि नेकी की मोहब्बत तुम्हारे अंदर ऐसी होना चाहिए, ख़ुद भी अमल करो, दूसरों को भी हुक्म करो, बुराइयों से रोको लोगों को। वस्बिर अला मा असाबक, और जो तुम्हें मुसीबतें आए उनमें सब्र करो। ये सबसे बड़ी है नसीहत कि सब्र से ही ज़िंदगी कामयाब होती है। जो सब्र छोड़ देते हैं ना वही नाकाम हो जाते हैं। कोई भी काम किया, दिक्कत आई, छोड़ दिया, कहाँ से पूरा होगा? सब्र तो करना ही पड़ेगा, डटना पड़ेगा, मशक्क़त को झेलना पड़ेगा, अम्र बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर में भी और ज़िंदगी के तमाम उमूर में। सबसे ज़्यादा ज़िंदगी जो चाहती है ना, तकाजा करती है, वो सब्र का। तरावी में क्या सब्र, रोज़े में क्या सब्र, काम में क्या सब्र, तिजारत में क्या सब्र, कोई भी काम हो सब्र के बग़ैर होगा ही नहीं। तो कुरान शरीफ ने हज़रत लुकमान की नसीहत नकल की है, जो भी तुम्हें मुसीबत पहुँचे उस पर सब्र करो। इन ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, ये हिम्मत के काम है, बड़ी हिम्मत चाहते हैं। जो आदमी हिम्मत वाला होता है उस इन पर अमल करता है। और आगे क्या फरमाया, वला तुसअर खद्दका लिन्नास, गाल अपने ना फुलाओ लोगों के सामने। गाल ना फुलाओ मतलब तकब्बुर ना करो, गाल फुला के बात ना करो, सबसे खुश होकर पूरे तौर पर मुतवज्जे होकर किसी से बातचीत करो। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि वो लिफ्ट नहीं देते हैं और बहुत टेढ़ा मुंह करके बात करते हैं और बहुत धीरे से बोलते हैं कि इज्जत कम हो जाएगी, सुनो या ना सुनो। तो कहा लोगों के सामने अपने गाल टेढ़े ना करो, रुखसार अपने फुलाओ नहीं, बल्कि बहुत खुश मिजाजी के साथ रहो, लोगों के साथ छोटा बन कर के पेश आओ, अच्छा सलूक करो। वला तमशी फिल अर्दी मराहा, और ज़मीन में अकड़ करके ना चलो, इतरा करके ना चलो। इन्नल्लाहा ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फ़खूर, अल्लाह ताला इतराने वाले को और फ़ख्र करने वाले को, नाज करने वाले को, मैं यूँ, मैं चुना चुनी, अपने गाने गाते हैं सब लोग। कुरान लुकमान अलैहि सलाम ने कहा कि नाज ना करो, इतरा करना चलो, अल्लाह ताला इसको पसंद नहीं फरमाता। वक़्सिद फ़ी मशयिका, और अपनी चाल में अपनी मियाना रवि इख्तियार करो, बीच की चाल चलो, बहुत तेज़ भी ना चलो, बहुत आहिस्ता भी ना चलो, बीच की चाल चलो। वग़्ज़ुद मिन सौतिक, और आवाज़ को भी झुका पस्त करके रखो,
पस्त करके रखो, मतलब बहुत सारे लोग ऐसी आवाज़ बोलते हैं कि बस शोर मचाते हैं, हर वक्त शोर मचाते हैं, बहुत करी मकरू आवाज़ कानों को बजाती है उनकी आवाज़। कोई भी बात होती है आम बात, उसको भी ज़ोर से बोलते हैं, तो आवाज़ को पस्त करो। इन अनकर अस्वातिल सऊतुल हमीद, क्योंकि सबसे ज़्यादा घटी आवाज़ गधे की आवाज़ होती है, कितनी ज़ोर से निकलती है। तो तशबीह दी है कि ज़ोर से बोलना गधे जैसा है, तो आवाज़ को थोड़ा झुका करके रखो। ये मतलब नहीं कि सामने वाला ना सुने, वो तो सुन ले, लेकिन और ज़्यादा उसको तकलीफ़ ना हो, अजियत ना पहुँचे, चिल्लाओ नहीं ज़्यादा। लुक़मान अलैहिस्सलाम की नसीहतें ये ख़त्म हो गई हैं। अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।